जय श्री कृष्ण, राधे राधे गाइज। आई होप आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो गाइज, मैंने आज मंगाया है एक बहुत ही अच्छा पार्सल जिसकी मुझे बहुत दिनों से ज़रूरत थी। तो इसके अंदर है ये चूड़ी स्टैंड जिसको मैं अभी सेटअप कर रही हूँ। तो गाइज मुझे ना चूड़ियाँ रखने में बहुत ही ज़्यादा स्पेस प्रॉब्लम हो रही, तो आज मैंने मंगाया है ये चूड़ी स्टैंड जिसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। एंड गाइज आप अपनी चूड़ी को बहुत ही अच्छे से स्टे करके रख सकते हो एक जगह। इससे क्या होगा कि अगर आप कहीं जाते हो फेस्टिवल पार्टी अटेंड करने की, तो आपको अलग अलग जगह भटकने की जरूरत नहीं। आप इसमें सारी चूड़ियाँ जो है अच्छे से हैंग कर सकते हो। तो गाइज मैंने जो ये प्रोडक्ट मंगाया है, मैंने उसका लिंक ये जो नीचे देख रहे हो आप टैग प्रोडक्ट, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको ये मिल जाए। एंड जरूर आप इसे चेकआउट करें और ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट, तो जल्दी क्लिक और इसे जल्दी मंगवा।